मैं जब ऊब जाता हूं तो इस जगह पर आकर बैठता हूं। यहाँ की हवा, खूबसूरती, इससे जुड़ी यादें मुझे बहुत आराम देती हैं। हम सबकी ना एक फेवरेट जगह होती है जहां आकर हमको लगता है यार अब सही लग रहा है थोड़ा। मेरा सुकून मुझ में है, मैं इसे किसी जगह या इंसान में नहीं तलाशता, क्योंकि मैंने ये जान लिया है कि जगह कितनी भी अच्छी क्यों न हो, एक दिन दिल भर जाता है, और इंसान कितना भी अच्छा क्यों न हो, एक दिन बदल जाता है या